हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। कैसे हो आप सब? ठीक ठाक का आपका अपना दोस्त आरेश्वर से नए वीडियो के साथ। और ये एक स्टैंड फैन है जिसमें लाइन देने के बाद क्या हो रहा है देखिए। ये हमने लाइन दे दिया है और ये घूम घूम कर रहा है लेकिन चल नहीं रहा है। और देखिए घुमाने के बाद फिर जाम भी हो जाता है। तो इस तरह से ये चलता है और घूम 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 आवाज करता है। ये फैन, इसमें करंट आ रहा है, वाइब्रेट कर रहा है ये। तो क्या फॉल्ट है? कॉइल से ही फॉल्ट है। क्या फॉल्ट है ये देखते हैं। चलिए इसका बैक ढक्कन खोलकर और देखते हैं इसका कॉइल का क्या कंडीशन है, कंटिन्यूटी का, कैपेसिटर का। तो इसका ये है 2 वायर और 1 वायर ज्वाइंट है स्विच के साथ। तो हम यहां से ही इसे चेक कर लेंगे। यहां से तो लाइट कट गया था। जैसे ही हमने स्टार्ट करना शुरू किया और लाइट कट गया था। तो यहाँ पे नहीं आ रहा है, यहाँ से आ रहा है देखिए। तो ये 1 वायर में आ रहा है, इसमें भी आ रहा है, यानी कंटिन्यूटी तो बता रहा है, फिर चल क्यों नहीं रहा है। इसका कैपेसिटर देखते हैं चेक करके। कैपेसिटर इसका कुछ भी रिस्पांस नहीं दे रहा है। और यहां पे अगर आप ध्यान से देखें तो फूला हुआ ये दिखेगा। तो देखते हैं इसका कैपेसिटर चेंज करके। तो अब देखते हैं इसमें कनेक्शन देकर। कैपेसिटर हमने यहाँ पे ज्वाइंट कर दिया है, ये वाला। और कैपेसिटर चेंज करने के बाद ये फर्स्ट क्लास चल रहा है बगैर कोई प्रॉब्लम के। तो इस तरह का फॉल्ट अगर हो तो इसे आप ठीक कर सकते हैं वीडियो को देखने के बाद। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।